अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाक सिंह 24 न्यूज़। मैं हूं आपकी होस्ट शमाइला खान। सक्खर से रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद लतीफ़ मुग़ल। सक्खर में तेज़ हवाओं के साथ मट्टी का तूफ़ान, शहर भर में मट्टी और रेत उड़ने लगी। तफ़सीलात के मुताबिक मुल्क के दीगर शहरों की तरह सक्खर में मंगल की शब तेज़ हवाओं के साथ मट्टी का तूफ़ान उमड़ आया। तूफ़ानी रेत और तेज़ हवाओं के बायस शहर और उसके गिरदोनवा के इलाकों में मट्टी और रेत उड़ने लगी। शहरियों ने तूफ़ानी मट्टी से बचने के लिए चश्मे ख़रीदने शुरू कर दिए, जबकि शहर में सफाई सुथराई के नाक़िस इंतज़ामात की वजह से गंदगी के ढेरों से उड़ने वाला कचरा भी सड़कों पर दिखाई दिया। सक्कर में हवाओं के साथ मट्टी के तूफ़ान से जहां शहर भर में मट्टी और रेत उड़ने लगी, वहीं आसमानों पर स्याह बादल छाने के बाद हल्की फुल्की बारिश शुरू हो गई। तेज़ चलने वाली तूफ़ानी मिट्टी और बारिश के बाद सक्कर डिवीज़न के मुख्तलिफ शहरों में बिजली के फीडर्स ट्रिप कर गए और कई घंटे बिजली मुअत्तल रही।